हे फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। बस फ्रेंड अभी आया था स्कूल थोड़ा, बस एक्चुअली आज एक टीचर थी, वो भी आज आई नहीं, तो मैंने कहा चलो थोड़ा टाइम देके फिर मैं निकलूँगा वर्किंग के लिए। बस इन लोग से पोएम सुन रहे थे। है बेटा, क्या कह रही है अनाइसा? हैंकी नोजी हो रही, नोजी। अब सारे लंच करेंगे, लंच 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 करेंगे बेटा। अपनी लंच करो बेटा। अनाइसा लंच, टेक ए लंच। आशी बेटा, नब्बे आपका लंच कहाँ है? अभी लंच करेंगे बच्चे सारे। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मिट्टू मिट्टू आशिक। मिट्टू मिट्टू मिट्टू। लैंडिंग कर रहा है। सो फ्रेंड्स, आ गया था फील्ड में वर्किंग करने के लिए। फार्म पे ही आया था बस एक इधर। एक्चुअली रात क्या है ना, ठंड लग गई थी यार, तो ठंड से अभी सुबह इतना जुकाम, तेज जुकाम, बुरे हाल हो गए थे। तो फिर दवाई वाई ले ली थी, उससे थोड़ा सा अभी आराम है। तो आ गया था फील्ड में बस काम करके। भी एक फार्म से आया हूँ, अभी ज़रा एक दो फार्म और देख लेता हूँ, उसके बाद फिर जाऊँगा घर। लेकिन अभी पूरा ऐसी है ना, काफ़ी कफ और ये हो रखा है, जुकाम वुकाम काफ़ी चल रहा है यार। अभी आ रहा था तो बहुत ही बुरे हाल हो गए थे, मार छीके हो रही थी। फिर भी गर्म पानी पिया फिर थोड़ा सा, तो उससे थोड़ा रिलैक्स मिल गया था। बस जा रहा हूँ एक दो फार्म पे और अभी करके फिर निकलूँगा फ्रेंड्स। गांव में ही था अभी एक इधर। चलिए निकलते हैं फ्रेंड्स इधर से। सो फ्रेंड्स, शाम को एक्चुअली आ गया था 5 बजे। बस यार चाय पी के आराम किया। एक्चुअली थोड़ा दांत में दर्द हो रहा था, दवाई वाई खा ली थी, फिर सो गया था 1 आध घंटे के लिए। फिर खाना वाना खा के वॉक कर रहा हूँ, थोड़ा आराम मिल गया। अभी खांसी जुकाम भी है हल्का सा, मौसम चेंज हो रहा है ना, तो इस वजह से थोड़ा दिक्कत हो रही है। अभी वो भी दवाई लेनी है, फिर दवाई लेके फिर आराम करेंगे। सो फ्रेंड्स, आज थोड़ा ऐसे ही हुआ क्योंकि दोपहर भी थोड़ा लेट हो गया था, क्योंकि कफ एंड कोल्ड काफ़ी हो गया था। खांसी जो है, जुकाम ऐसा हो गया था, काफ़ी जुकाम हो रहा था, तो दवाई लेके ही निकला था। फिर चलो थोड़ा वर्किंग कर लें यार, वो भी ज़रूरी है। तो बस मैं थोड़ा बहुत वर्किंग करके आ गया था। फिर बस थोड़ा वॉक कर रहा हूँ। थोड़ा मौसम भी अब ठंडा होने लगा है, चेंज हो रहा है, तो वही है कि कुछ ना कुछ थोड़ा प्रिकॉशन रखना ज़रूरी है अपनी हेल्थ के लिए भी। ऐसा फ्रेंड्स। बस अब जाऊँगा नीचे, आराम करूँगा फ्रेंड्स। देखते हैं कल का क्या प्लानिंग रहता है। आज जा नहीं पाया, थोड़ा कहीं लंबा टूर पर जाना था, बट बन नहीं पाया आज। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि, बाय बाय, टेक केयर, बाय।